आपको ये कहें कि एक किले में पिछले 150 सालों से 7 लड़कियों के चीखने की आवाजें आती हैं, तो आप चौंकेंगे जरूर। जी हाँ, हम बिल्कुल सही कह रहे हैं। इस किले के आसपास रहने वाले लोगों की माने तो ये लोग इन आवाजों को काफी समय से सुनते आ रहे हैं। हम बात कर रहे हैं ललितपुर के ताल बेहट के किले की, जिसका इतिहास 150 साल पुराना बताया जाता है। इस किले के दरवाजे पर इन 7 लड़कियों की पेंटिंग बनी है। इतिहासकार भी इस किले से जुड़ी खौफनाक कहानी को सच मानते हैं। ताल बेहट के किले को 1850 में मर्दन सिंह ने बनवाया था। राजा मर्दन सिंह ने 1857 की क्रांति में रानी लक्ष्मीबाई का साथ दिया था। उन्हें आज भी क्रांतिवीर के रूप में याद किया जाता है। ताल बेहट के किले को मर्दन सिंह ने अपने पिता प्रहलाद सिंह के लिए बनवाया था। इतिहासकारों के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन ताल बेहट राज्य की 7 लड़कियां राजा मर्दन सिंह के इस किले में नेक मांगने गई थी। तब राजा के पिता प्रहलाद किले में अकेले थे। लड़कियों की खूबसूरती देखकर उनकी नीयत खराब हो गई और उन्होंने 7 लड़कियों को अपनी हवस का शिकार बना लिया। लड़कियों ने इस घटना से आहत होकर महल के बुर्ज से कूदकर जान देती थी। कहते हैं आज भी उन 7 लड़कियों की आवाजें ताल बेहट फोर्ट में सुनाई देती हैं। ये घटना अक्षय तृतीया के दिन हुई थी, इसलिए आज भी यहाँ ये त्योहार नहीं मनाया जाता। राजा मर्दन सिंह अपने पिता प्रहलाद की हरकत से आहत हुए। अपने पिता की करतूत का पश्चाताप करने के लिए राजा मर्दन सिंह ने लड़कियों को श्रद्धांजलि के रूप में किले के मेन गेट पर 7 लड़कियों के चित्र बनवाए थे, जो आज भी मौजूद हैं। गांव की शांति के लिए महिलाएं आज भी किले के मुख्य द्वार पर 7 लड़कियों के चित्र की पूजा करने जाती हैं। टीम इंडिया लिंक्स।